भाई की हालत रे। हाँ शुक्र अल्लाह का, खैर खरी है था। वैसे ठीक है भाई। अब मैं क्या जोड़ी देख रही है चलती। अच्छा अरशाद की हाल है? माशाल्लाह माशाल्लाह। और सुनाओ मर्जी उन्हें सन बड़ा थत्ता कौड़ा चाहिए मैं ले जा चलो हाँ जी वालेकुम सलाम ताया लड़ा चला गया। हाँ जी ताया गर्म बड़ा सी। हाँ आ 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